नमस्कार साथियों, आज आपको मैं शवाशारी अवले के बारे में बताऊंगा जो क्या काम करता है। शवाशारी अवले जैसे नाम से पता चलता है, शवाशारी यानी कि सांस से संबंधित कैसे भी रोग हो, जैसे आपको अस्थमा, खांसी, बार बार सांस चढ़ते हो और भी कई तरह की समस्या है, जैसे आजकल टीबी वाली खांसी हो जाती है, वो आपके शरीर के लिए बहुत ही खतरनाक है, जो शरीर को हिला देती है। शवाशारी अवले आपको एक एक चम्मच सुबह शाम हल्के गर्म पानी के साथ या दूध के साथ डॉक्टर की राय से ले सकते हो। अगर इसकी मैं रेट की बात करूं तो 125 रुपये MRP है। आप इसे किसी भी पतंजलि स्टोर से खरीद सकते हो। थैंक यू।